अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त गुलाम जिलानी। दोस्तों आज तमाम बर्ड्स को दाना डाल दिया फर्स्ट और अभी ये खा रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बजीज पैरट दिखाता हूँ कि कितने मज़े से दाना खा रहे हैं। ये चेक करें दोस्तों, ये बजीज पैरट का एक में सारे बच्चे पड़े हुए हैं, जिसमें ये ज़्यादा बर्ड्स आपको नज़र आ रहे हैं। तो ये बच्चे हैं। ये बजीज पैरट के जितने भी बच्चे निकले थे वो हमने एक केज में कर दिए थे, वो सारे अब अडल्ट हो चुके हैं और अब इनकी इस सीज़न में पेयरिंग करूँगा। इसके बाद दोस्तों आ जाता है मेरा कॉकटेल। कॉकटेल का भी सिर्फ मेल बाहर आया खाने के लिए, तो ये भी मैं उसके पास आया हूँ तो थोड़ा सा पीछे हट के ऊपर जा रहा है। और ये डायमंड अब साथ बैठी हुई है, चेक करें कितने मज़े से वो भी खा रही है। आज मैं वन बाय वन आपको तमाम बर्ड्स का दिखाता हूँ। ये भी दाना पानी इनको डाल दिया, तो सारे फ्रेश दाना और पानी डल चुका है, तो ये अब फ्रेश दाना और पानी उसके साथ लगे हुए हैं। और इससे ऊपर दोस्तों ये मेरा पाइनएप्पल कनोर मैंने इधर शिफ्ट कर दिया दोस्तों, यहाँ पे आ गया। इसको भी दाना पानी डाल दिया, तो ये भी मैं ऊपर वीडियो बनाना शुरू किया तो ये ऊपर चला गया, वरना पहले नीचे खा रहा था। यहाँ पे आ जाता है मेरा पिजन और डव का पेयर फर्स्ट। ये सेकंड पेयर आ जाता है, इसकी फीमेल अंदर बैठी हुई है और मेल बाहर है। और थर्ड मेरा ये पिजन का पेयर आ जाता है। ये देखें चपड़ी फीमेल है और साथ मेल है। मेल अभी फीमेल को घुटक रहा था, बुला रहा था पास, तो मुझे देख के बिल्कुल स्टिल एक जगह पे खड़ा हो गया। ये मोमेंट दोस्तों बहुत ही मज़े का होता है। ये चेक करें, ये तमाम बर्ड्स जब दाना खा रहे होते हैं, बड़ा ही पुरसकून और लुत्फ टाइम होता है उनको खाते देख कर। इसके आगे मैं दिखाता हूँ आपको, ये लवर्ड्स हैं दोस्तों। दोस्तों ये मीना पीछे से आवाज़ें दे रही है। और ये एग्जिबिशन का मेल बैठा हुआ है, ये चेक करें। केज के अंदर से ही आपको नज़र आ रहा होगा, आज इसका डोर ओपन नहीं कर रहा, तो अभी फ्रेश इन्हें दाना पानी डाला था कि ये मज़े से दाना पानी खाए, इनको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं कर रहा। ये फीमेल के पास अंदर चला गया, नहीं ये बाहर वापस आ गया छत के साथ चलता चलता। और यहाँ पे मेरा दोस्तों वाइट पिजन का मेल और डव की फीमेल है साथ, ये चेक करें। ये लगी है, ये वाइट पिजन का मेल है और इससे ऊपर ये लबर्ड का एक पेयर है। तो ये जो दोस्तों पाइनएप्पल की जगह थी ना, ये जो पाइनएप्पल बैठा हुआ है इसकी जगह थी यहाँ पे। यहाँ पे ये कब्जा कर लिया मीना ने। ये एंटेम है दोस्तों, तो ये फौरी तौर पे पास भागती हुई आती है। ये फीमेल है। ये देखें, इससे ऊपर है सारी एग्जीबिशन फिंच। एग्जीबिशन फिंच भी अभी मैं लाइट लग रही है तो इसकी वजह से ये आगे पीछे चली गई, वरना ये भी दाने पे थी, अभी दाना पानी खा पी रही थी। ये सामने एक फीमेल थी, फीमेल के मेल है। मटकी में मेल बैठा हुआ था, वो बाहर आ गया दोस्तों।
ये सारे बाकी बच्चे बड़े सारे बैठे हुए हैं। तो ये मीना दोस्तों हमारी है। ठीक है दोस्तों, इसके साथ ही आज की वीडियो का इख्तिताम करते हैं। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।